और ये जो आगे का ब्रिज है, वेट भाई, पूरा का पूरा ब्रिज टूटा हुआ है। आई थिंक ये ब्रिज अंडर कंस्ट्रक्शन में, इसीलिए यहाँ पर कोई गाड़ी नहीं है, सिर्फ पुलिस वालों की गाड़ी। और ये अपनी गाड़ी को सीधा भगाता हुआ क्यों ले जा रहा है भाई? भाई देखो, अभी मुझे नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार ये गाड़ी जंप कराने वाला है क्या। वेट, गाड़ी तो जंप हो चुकी है, और जो गाड़ी भाई पुलिस वालों की थी वो हमने हवा में ब्लास्ट कर डाली, और सामने से भी जो गाड़ी आ रही थी उन्हें हमने उड़ा दिया। पूरा का पूरा रास्ता इन लोगों ने ब्लॉक कर रखा था।